नमस्कार, डे इंडिया न्यूज में आपका स्वागत है। दिल्ली में जहां बारिश से राहत मिली है तो वहीं दिल्ली डेयरडेविल्स और राजस्थान का मैच रुक गया है। जी आपको बता दें कि बारिश के चलते ये मैच शायद से रद्द हो सकता है। अब देखना यह है कि दिल्ली में इस झमझमाती बारिश से जहां लोगों को थोड़ी राहत तो दी है गर्मी में, लेकिन इस आईपीएल के मैच में बन चुकी है बड़ी बाधा। देखते हैं कि क्या वर्षा या बारिश रुकती है और क्या ये मैच हो पाता है, ये तो आने वाला कुछ समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल आपको बता दें कि मैच रुका हुआ है बारिश के चलते और उम्मीद ऐसी की जा रही है कि ये मैच रद्द भी हो सकता है क्योंकि बारिश काफी तेज है। आपको क्या लगता है कि आज का मैच होगा या नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें।